आज हम मिलवाते हैं आपको अपने पेशेंट से। इनको मेन समस्या क्या थी? इनको डिस्क में थी। हाँ, डिस्क में दिक्कत थी क्योंकि उसमें बैठने में, लेटने में, सब चीज में दिक्कत होने लगी जी। 1.5 साल से तो मैं कुर्सी पे ही थी जी। अब तो ऐसा मैं जमीन पे बैठ भी जाती हूँ, उठ भी जाती हूँ। दर्द वाले जो भी पेशेंट है, चाहे वो सर्वाइकल वाले हो, चाहे वो डिस्क वाले हो, आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। हम आपको सही राय भी देंगे और सही ट्रीटमेंट भी देंगे। तो आज के लिए इतना ही। नमस्कार जी।